जय श्री श्याम दोस्तों, आज का वीडियो स्टार्ट हो चुका है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ में हम आज सेंटर लाइन निकाल के सूच झाड़ रहे हैं ताकि कॉलम फिक्स हो सके। और इसके बाद में आपको सुनील बेस मिला। सुनील भैया बताइए आप चैनल इसके बारे में आप क्या कर रहे हो? ये ले, मैं अब सेंटर से इधर 15 इंच इधर जा रहा हूँ, 15 इंच इधर, ठीक है ना, 9 इंच इधर जा रहा हूँ, 9 इंच इधर जा रहा हूँ। इसमें अपना मान लो 30 बाई 15 की हो गई, 30 बाई 18 का कॉलम, 18 30 बाई 18 कॉलम होगा ना आपका। तो ताकि कॉलम सही से सेट हो सके इसलिए आप अभी डिमार्केशन कर रहे हो इसको। ये कर रहा हूँ हैंड टू हैंड। और इधर आप सूच झाड़ दो, ये सूच झाड़ रहा हूँ, सूच झाड़ दो, आप झाड़ दो, झाड़ दो। ये लो। तो इसके साथ वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर दो।